उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लगातार हो रही बारिश काल बनकर टूटी है और सूबे में अब तक 28 लोगों की मौत हो चुकी है। राहत आयुक्त कार्यालय ने जानकारी दी है कि बीते 24 घंटे में राज्य में 9 अन्य लोगों की मौत हुई है। मृतकों का आंकड़ा सोमवार तक 19 था, जो बढ़कर अब 28 हो गया है। मिर्जापुर में 3, प्रयागराज में और सीतापुर में 2-2, जबकि सुल्तानपुर और बदायूं में एक व्यक्ति की मौत का समाचार है। वहीं कुछ जिलों में स्कूल और कॉलेज को बंद रखा गया है। अधिकारियों ने बताया कि जलमग्न हुए इलाकों में राहत व बचाव कार्य के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें पहुंच चुकी हैं। जल भराव वाले इलाकों से अब तक करीब 500 लोगों को बाहर निकाला जा चुका है।